पुरानी खांसी यदि हो जाती है हमें, जिसे सामान्य भाषा में कुकर खांसी बोलते हैं, जो कई महीनों तक रहती है, उस स्थिति में आपको फिटकरी को तवे पर भून लेना है और उसको बारीक बारीक पीस लेना है। तो उस पीसी हुई फिटकरी को आधा ग्राम के करीब मात्रा में ले लें और बराबर भाग में चीनी मिलाना है। चीनी मतलब मिश्री मिलाएंगे तो अच्छा रहेगा। और दोपहर और शाम को सेवन उसका करें। दिन में 3 बार करें, क्योंकि पुरानी खांसी है तो उससे काफ़ी फ़ायदा पहुंचता है।